अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल चाल हैं। उम्मीद करते हैं सब बेखैर आफियत से होंगे। मैं हूं आपका दोस्त शाहनवाज। आज एक और नई वीडियो के साथ हाजिर हैं। आज की जो वीडियो है वो जी अलीशान भाई की है। वीडियो तफसील से बनाएंगे। वीडियो शुरू करने से पहले तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि हमारा यूट्यूब के चैनल वाजिद अली डॉट कॉम ज़रूर सब्सक्राइब करें, साथ ही बने बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। फेसबुक का पेज है उसे भी फॉलो करें, ग्रुप भी बनाया है उसे भी ज्वाइन करें। इंशाल्लाह अच्छे खूबसूरत जानवरों की वीडियो मिलती रहेगी। लोकेशन साहिवाल है जी, विज़िट करना चाहें तो अलीशान भाई से आपने करना है रब्ता। टोटल रेट लेने की कोशिश करते हैं एक एक जानवर का जी। सलाम अलैकुम अलीशान भाई, किन्ने जानवर ने अपने को? 8 मादियां ने। ते दिखाओ सानू अगे आ जाओ थोड़ा जा। नंबर दस्यो अपना। 0308 1132 101। अच्छा जी, ए मादियां ने तुहाडे को एक की सीन है एदा? दो दंद दो दंद है ते 2 महीने दी क्रॉस ही होई है। गारंटी नाल देगा कि खाली दा सौदा करेगा? क्रॉस होई है लेकिन सौदा खाली दा करेगा। हां जी। अच्छा, एदा की मोल सी करेगा? किन्ना है? 45,000। प्यार मोहब्बत किन्नी है? प्यार में 2000 छाड़ देंगे। 43,000 और गुंजाइश है कि फाइनल है? फाइनल 40,000 दी। फाइनल 40,000। चीज बहुत खूबसूरत चलाइए नु आगे चलाइए। चीज देखो ना माशाल्लाह जबरदस्त हो गई जी। नंबर 1 पर मादी 2 दांत में, बहुत खूबसूरत है। इसको इधर बाहर निकाले ना थोड़ा सा। ये जी चेक कर लें जी माशाल्लाह। नंबर 1 पर मादी आपको दिखा रहे हैं जी, 2 दांत में, क्रॉस हुई हुई लेकिन सौदा खाली है। हाँ जी अलीशान भाई, एदा की सीन है? आ खीरिया मूंछ दी। किन्नी उम्र है एदी, किन्ने महीने दी? ए तकरीबन है 10-11 महीने। 10-11 महीने दी। अच्छा, की रेट करेगा एदा? एदा 40,000। प्यार मोहब्बत किन्नी है? प्यार मोहब्बत पा के फाइनल 35,000। फाइनल 35,000। मजीद गुंजाइश है या नहीं? मजीद कोई फोन तो राब्ता करेगा तो कर ला। ठीक है, छोड़ें इसको। 35,000 की जी, नंबर 2 पर रेड में है जो। हाँ जी अलीशान भाई, ए भी खीरिया मूंछ, ये भी मूंछ खीरी। किन्नी उम्र? दुंदी। अच्छा, 2 दांत। मैं क्या खीरी कह रहे? 2 दांत होगी, 14 महीने दी होगी। हां जी, 14 महीने। क्रॉस हुई है कि नहीं? क्रॉस हुई है 1.5 महीने दी। सौदा खाली है? सौदा खाली है। की रेट करेंगे एदा? एदा रेट भी 40,000। प्यार मोहब्बत? प्यार मोहब्बत का फुल 35,000 दी फाइनल दे। फुल फाइनल 35,000 दी। और गुंजाइश? और गुंजाइश फोन ते इंशाल्लाह। नंबर 10 नाले एंड ते ना एक पैकेज देगा। पैकेज देंगे इंशाल्लाह भाई। ठीक हो गया। चीज़ां बड़ी अच्छी ने माशाल्लाह। नंबर 10 0308 1132 101। 1132 कॉल नंबर, व्हाट्सएप नंबर जी, दोनों इसी पर रब्ता कर सकते हैं जी अलीशान भाई से। लोकेशन साहिवाल है, जिस भाई ने विजिट करना हो तो विजिट भी कर सकते हैं। हाँ जी अलीशान भाई, एदा की सीन है? ए खीरिया मूंछ। किन्नी उम्र है दी? एदी उम्र है तकरीबन 10 ते की रेट कर रहे हैं एदा? एदा ही 40,000। प्यार मोहब्बत किन्नी है दी? प्यार मोहब्बत करके 35,000। और गुंजाइश? फोन तो इंशाल्लाह हो जाएगी। फोन पे हो जाएगी। बहुत खूबसूरत है। दूसरी साइड करें तो छोड़ दे। चीज़ां खूबसूरत ने माशाल्लाह। चेक कर लेंगे। ब्लैक में है जी। कितनी एज बताइए? इसकी 10 माह। 10 महीने एज है जी। अलीशान भाई, एदा की सीन है? ए 2 दांत मूंछ। 2 दांत है। हां जी। ते की रेट करेगा एदा? एदा रेट 30,000। प्यार मोहब्बत? प्यार मोहब्बत कर 27,000। और गुंजाइश है देश? और गुंजाइश इंशाल्लाह हो जाएगी। चलें छोड़ें इसको जी। ये भी 2 दांत में है जी माशाल्लाह। ये चेक कर लें। हाँ जी, एदा की सीन है अलीशान भाई? भी खीरिया मूंछ जी। खीरी है। किन्नी एज है एदी? एदी भी 10 एक माह है। ते एदा की रेट करेगा? एदा 40,000। प्यार मोहब्बत? फाइनल 35,000। एदे होर गुंजाइश हो जाएगी गुंजाइश। लाट दा रेट सही देगा तो सौदा तेरा जल्दी हो जाए। इंशाल्लाह मुनासिब देंगे भाई। छोड़ इनु। ये चेक करें जी माशाल्लाह। एदा की सीन है अलीशान? ए खीरिया मूंछ। खीरी किन्नी एज है एदी? एदी तकरीबन 11 महीने। की रेट करेगा एदा? 45,000। प्यार मोहब्बत किन्नी? प्यार मोहब्बत पा के 40,000। 40,000 दी। होर गुंजाइश है? और फोन ते इंशाल्लाह होगी। छोड़ इनु, छोड़। अजान हो रही है। अजान हो रही है जी। बाकी इंशाल्लाह अजान के बाद वीडियो बनाएंगे। ये चेक कर लो। हाँ जी अलीशान भाई, खीरिया मूंछ। ए आखिरी है। किन्नी टोटल हो गई ने? 8 हो गई। 8 हो गए ने। ए खीरी किन्नी उम्र है दी? एदी उम्र तकरीबन 10 महीने। की रेट करेगा एदा? एदा 40,000। प्यार मोहब्बत? 35,000। और गुंजाइश? फोन ते हो जाएगी। नंबर 10 0308 1132 101। 1132 101। छोड़ के सारियां इकट्ठियां करके रेट पुट्ठे के हिसाब नाल दे। ये जी टोटल 8 पट्ठे दिखाई हैं जी अलीशान भाई की। एक एक आपको रेट लेकर दिया है। लाट का जो है वो रेट लेते हैं जी अलीशान भाई से। अलीशान भाई, 8 पट्ठे पुट्ठे के हिसाब से क्या रेट देंगे? पुट्ठे के हिसाब से 35,000 में सारी। गुंजाइश? गुंजाइश 2,000 कम कर देंगे भाईजान। फाइनल 33 में 33,000 पुट्ठे के हिसाब से जी। 33,000 जी पुट्ठे के हिसाब से आपको मिल जाएंगी। मजीद इसमें गुंजाइश है कि नहीं? भाई कोई आपका हवाला देगा तो 5,000 की और कसर निकाल देंगे। ठीक हो गया जी, 500,000 की और कसर निकल जाएगी जी। चीजें बहुत खूबसूरत अच्छी चीज़ें हैं जी। बाकी आपको रेट लेकर दिया जी पूरी लाट का। इसी के साथ
शाहनवाज को दीजिए इजाज़त। इंशाल्लाह जी नेक्स्ट वीडियो में हाज़िर होंगे। अल्लाह हाफिज़।